अमेरिका के अलास्का में समंदर के किनारे वाक़ इलाके में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। यूएस जियोलॉजिकल सर्वे यूएसजीएस ने ये इत्तला दी है। रेक्टर स्केल पर ज़लज़ले की शिद्दत 6 रिकॉर्ड की गई है। यूएसजीएस ने बताया कि ज़लज़ले का मरकज़ अलास्का की रिपोर्ट इल्सवर्थ शहर से 61 किलोमीटर मशरिक में 152.6 किलोमीटर की गहराई में था। ज़लज़ले से किसी किस्म के नुकसानात की कोई इत्तला नहीं है।